हमारे यूट्यूब चैनल पे टेक सपोर्ट। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो जैसे कि आप सब लोग जानते हैं, आज मैं आप सबको बताने जा रहा हूँ कि कैसे अपने ओप्पो के मोबाइल में थीम चेंज करें, वो भी एप्पल आईफोन का। हाँ दोस्तों, हम आपको आज बताने जा रहे हैं कैसे थीम चेंज करें एप्पल आईफोन जैसा अपना ओप्पो बनाएं। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो जैसे कि दोस्तों, हम लोग सिंपली चले जाएंगे थीम स्टोर पे और उसके बाद हम लोग चले जाएंगे यहाँ पर जो डाउनलोड का आइकन दिख रहा है इस पे। तो दोस्तों, आपको सबसे नीचे दिखेगा iOS 11। इसको आपको आपके डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगा, आपको डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद आपके थीम स्टोर में ये स्टोरेज हो जाएगा। तो चलिए हम इसे खोल लेते हैं और आपको दिखा देते हैं। तो यहाँ पर हमें अप्लाई पे क्लिक करना होगा। तो जैसे कि अप्लाई पे क्लिक कर लिए हैं दोस्तों, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं एकदम हमारा फ़ोन एप्पल आईफोन हो गया है। तो जैसे कि आप सब देख सकते हैं यहाँ पर भी, और आपको मैं सेटिंग खोल के दिखा देता हूँ। एकदम सब चेंजेस आ गए हैं, आप लोग देख सकते हैं। और फिर मैं दिखा देता हूँ आपके और सब तो दिखाई दिया दोस्तों। सब चेंज हो गया है, एकदम पूरा बदल गया है एप्पल आईफोन में। चलिए दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।